أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله مولانا العظيم. محترم حاضرین، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک کے ایام وصال ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی سنگت ایک یادگاری حقیقت ہے. پہلے نبیوں میں بھی اس طرح کا کوئی ساتھی نہیں گزرا جس طرح کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. جا بجا ان کی عظمت کے ڈنکے قرآن میں بج رہے ہیں. قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا پالنے والا اللہ ہے، ثم استقاموا پھر ڈٹ گئے، تتنزل علیہم الملائکہ ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں، کیا کہتے ہیں اللہ تخافو ولا تحزنو، تم خوف زدہ بھی مت ہو اور غم بھی نہ کھاؤ، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، تمہیں خوشخبری ہو اس جنت کی جس کا تمہیں وعدہ دیا جاتا ہے. حاضرین اکرام، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات پاک کے بارے میں کچھ باتیں میں نے گزشتہ سے پیوستہ جمعے عرض کی تھیں، کچھ آج عرض کرتا ہوں. آپ سرکار کے بچپن کے ساتھیوں میں سے ہیں، جو رزم و بزم، خلوت و جلوت، غار اور مزار تک کے ساتھی ہیں. ان کی دوستی کی سچائی ایک تو غار والے واقعے سے سرٹیفائی ہوتی ہے، اس کی تصدیق ہو جاتی ہے کہ سانپ کے منہ میں بیٹھ کے حضور سے رسم وفا ادا کی ہے. یہ ایک قدرت نے اس کو یادگار بنایا ہے، مقدر کی بات ہے، کسی دوسرے کے حصے میں یہ بات نہ آ سکی. قدرت کا نظام ہے، اپنا اپنا حصہ ہے. اور آپ نے جو دکھوں سکھوں میں ساتھ سرکار کا ساتھ دیا، اس کا خاتمہ کس پر چل کے ہوتا ہے؟ جس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوتا ہے، وہ وقت آپ کے اقتدار کا زمانہ ہے. اقتدار میں خاتمہ اچھا ہونا یہ کسی خوش نصیب کی شان ہے. ہم نے ایوب خان کو عروج میں بھی دیکھا ہے، اور جب ان کا جنازہ جا رہا تھا وہ منظر بھی دیکھا ہے. بڑی نصیحت ملی ہے کہ انسان کو بندہ خدا بن کے رہنا چاہیے، کبھی اس کو خدائی معاملات میں دخل نہیں دینا چاہیے. اپنے دنیاوی نفع کے لیے خدا کے دین میں توڑ پھوڑ کی، اس کا حاصل کیا ہوا؟ جب مری روڈ پر آپ کا جنازہ جا رہا تھا ایوب خان کا، تو دیکھنے سے بڑی نصیحت مل رہی تھی، جس طرح ایک راگیر مسافر جس کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا، چند بندے اس کے ساتھ تھے، اور تھے بھی وہی جو مسلمانوں کی دنیا میں زیادہ قیمت کے آدمی نہیں تھے. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقتدار کا زمانہ ہے، وصال کا وقت آیا. آپ نے ایک تو یہ کہا کہ اے عائشہ، یہ تیرا حصہ ہے،
ये तेरी बहन असमा का हिस्सा है और ये तेरी तीसरी बहन का हिस्सा है, हजरत सैयदा आयशा तैयबा ताहिरा। अर्ज़ करने लगी, ऐ खलीफा रसूल, हम तो दो बहनें, दूसरी बहन तो हमारी कोई नहीं है। जो दौरे हाजिर का दानिश्वर कहता है, नबी को ये नहीं पता कि किसी के पेट में नर है या मादा है, कौन कब कहाँ पैदा होगा, ये उसका जवाब है। हजरत इमाम जलालुद्दीन सियूती ने इब्ने माजा की शरह लिखी है, उसका नाम है मिसबाखुज़ ज़ुजाजा फ़ी शरह इब्ने माजा। उसके अंदर इस मकाम पर जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदिल्लाहु अन्हु के विसाल के अय्याम हैं, ये लिखा है कि जब माई साहब ने पूछा क्या है खलीफा रसूल, हम तो दो बहनें, तीसरी बहन तो कोई नहीं है, आप फरमाते तुम्हारी माँ जो उम्र उमान है ना, ये उम्मीद से है और इसके पेट में बची है, ये उसका हिस्सा है। तो ये साबित कर दिया कि सरकार की दजाद सारे नबियों से बुलंद है, मैं सरकार का एक ग़ुलाम हूँ, मेरी बसीरत का ये हाल है कि मैं जानता हूँ कि इसके पेट में बची है, ये बच्चा है। और सरबराए ममलकत की हैसियत से ये बताया कि जब कोई ड्यूटी अदा कर रहा है तो ड्यूटी के वक्त सरकारी वसाइल का इस्तेमाल तो दुरुस्त है, लेकिन जब ड्यूटी नहीं कर रहा तो सरकारी वसाइल का इस्तेमाल हराम है। उन्होंने ऐसा किया, एक तो ऊँटनी मुझे मिली हुई थी ट्रांसपोर्ट के तौर पर, ये मेरे देखते देखते मेरे आखिरी सांस से पहले ये बैतुल माल में पहुँचा दो ताकि मुझे तस्कीन हो जाए कि मैंने अल्लाह के दीन में कोई खयानत नहीं की। आदमी का कैरेक्टर सिर्फ एक बात से नहीं परखा जाता, उसकी रोज़ाना की ज़िंदगी के वाक़ात को जमा करें तो फिर पता चलता है। ज़िंदगी की उठान वो है जो आपने गार में उसका नमूना पेश किया, सांप काट रहा है लेकिन वह पाँव को हिलाते नहीं हैं और गैर इख्तियारी तौर पर उनके आंसू गिरे दर्द की वजह से, तो हुज़ूर के चेहरे अकदस पर जाके लगे तो हुज़ूर ने पूछा, ऐ अबू बकर, मायूब की का कौन सी चीज़ तुम्हें रुला रही है, यानी रोने की क्या वजह है। उनका, या रसूलल्लाह, दर्द, सांप ने काटा है उसका दर्द है। तो पाँव क्यों नहीं हिलाया, उनका दर्द सांप के पास था, दवा मेरी गोद में थी, जहर कातिल मौत का सबब था लेकिन हयात मेरी गोद में थी, मुझे कोई परवाह नहीं थी कि सांप ने काटा है। सच में सरकार ने लवाबे दहन लगाया, ज़िंदगी भर फिर उस दर्द की कोई तकलीफ न हुई। अलबत्ता विसाल जो हुआ उसी दर्द के ओद करने से हुज़ूर का विसाल हुआ। उसकी बुनियाद यह है कि हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलाम को ग़ज़वा से खैबर से वापसी के वक्त यहूदन ने जहर दिया था, वो हर साल ओद करता था, उसी जहर के ओद करने की वजह से सरकार का विसाल हुआ। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को सांप ने काटा था, उसके जहर की वजह से आपका विसाल हुआ। बाकी चीज़ों में बनावट हो सकती है लेकिन ज़िंदगी के दिनों, सालों और घंटों में बनावट नहीं हो सकती। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़िंदगी उतने साल, उतने महीने, उतने दिन गुजरी है जितना नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के साल, महीने और दिन थे। इससे कोई वहाम रह जाता है आपकी सच्चाई में, अगर कोई खुदा से न डरने वाला उन पर कोई जुमले कसता तो ये उसकी बदनसीबी है और जहन्नम में जाने का सौदा है, वगरना आपकी ज़िंदगी तो इस कदर पाकीज़ा है उस पर कोई शक व शबा की गुंजाइश ही नहीं है। और वो ग़ार का साथी होना, इधर जब आपसे पूछा गया कि आपका आखिरी वक्त नज़र आ रहा है, बता रहो कि आपको कहाँ दफन किया जाए, उनका अपनी ज़िंदगी में अपनी मर्ज़ी का कोई काम नहीं किया, अब मैं नहीं चाहता कि मैं मरते वक्त अपनी मर्ज़ी इस्तेमाल करूँ, मैं चाहूँगा कि मुझे कफन दे के
सरकार के हुजरा तय्यबा के सामने जाके रखो और ये अर्ज कर दो, हाजा रफीको का दईफुल लजी बातमा का फिलगार, या रसूल्लाह ये आपका वही बुढ़ा पुराना गुलाम है जिसने आपके साथ मिलके गार में रातें गुजारी हैं। अगर कब्र अतर से कोई जवाब आ जाए तो उस पर अमल कर लेना, अगर कोई जवाब ना आए तो फिर जहां मुसलमान चाहे मुझे दफन कर दे। अब इससे क्या पता चला, हज़रत अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ये यकीन रखते हैं कि कब्र से भी आवाज़ आ सकती है। एक है सरकार की ज़िंदगी और कब्र की मट्टी का जो हुजम है उससे आवाज़ का गुजर के आना कानून फलसफा के मुताबिक मुमकिन नहीं है, क्योंकि आवाज़ की थियरी ये है कि जिस वक्त दो बदन आपस में टकराते हैं आवाज़ पैदा होती है। ज़ुबान में भी तालू ज़ुबान और जबड़े दांत आपस में टकराते हैं तो आवाज़ पैदा होती है, लेकिन ये सफ़र किस तरह करती है, हवा के लॉन्चर पर, जहाँ हवा गुजर सकती है वहाँ आवाज़ भी गुजर सकती है। अगर एक शीशे के कमरे में किसी को बंद कर दो, बाहर से उसको आवाज़ दो या वो अंदर से आवाज़ दे, वो नहीं सुनाई देगी, क्यों कि हवा का गुजर अगर मुमकिन नहीं है तो आवाज़ गुजर नहीं सकती। तो हज़रत अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो सोच है अकीदा उससे क्या साबित होता है, उससे ये साबित होता है कि आप सरकार की ज़िंदगी का भी यकीन रखते हैं और ये कि कब्र की मट्टी से आवाज़ गुजर सकती है, फिर ये कि उधर से वो आवाज़ दे, उनके लिए क्या ज़रूरी है, वो एक तो उनकी ज़िंदगी मुसल्लम हो, दूसरा बात का शऊर रखें, पता चले किसी ने क्या कहा है। जो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था वो इन कानों के मतलब फरमाया था जो सर के साथ होते हैं, रूहानी कानों के मतलब नहीं फरमाया था। हज़रत अबू दरदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शाम के फ़क़हा सहाबा जो हैं उनमें से एक हैं, एक मरतबा सरकार ने जब इरशाद फरमाया कसर सलात अलिया यौम अलजुमा दफ़ा इन्नहु यौम मशहूद, जुमे वाले दिन कसरत के साथ मुझ पर दरूद पढ़ा करो क्योंकि उस तारीख फरिश्तों की आमदोरफ्त होती है, तो उन्होंने कभी इंसान की तख्लीक पर तनकीदी जुमले बोले थे, तो आज अगर कुछ इंसान न करके दिखा सकें तो मज़ेदार बात नहीं होगी। वो यौम मशहूद है यानी फरिश्ते आते हैं, तो उस वक्त उन्होंने अर्ज़ किया या रसूल्ला क्या वो आपको सुनाई देता है दरूद, आप माँ मिन अब्दिन यसल्ली अलैया इल्ला बलागनी सोतू खैसो कान ओ कमा काला अलैहिस्सलाम, कि जिस वक्त वो दरूद पढ़ता है तो उसकी वो असली आवाज़ जो है वो मुझे सुनाई देती है ख्वाब वो कहीं भी हो। उस वक्त वो सवाल करता अब आबाद मौत का या रसूल अल्लाह, या रसूल आपके विसाल के बाद भी आप सुनाई कर आपको सुनाई देगी आवाज़, आप हाँ क्यों नहीं, लिअन्नल्लाह हर्रमा अलल अर्द अन तअकुला इसादल अंबिया, अल्लाह ने ज़मीन पर हराम कर दिया है वो नबियों की बाडियों को खाए। मालूम उस आवाज़ का तल्लुक सरकार की बाडी के साथ है, रूह के साथ तल्लुक नहीं, यानी ये दूर नज़दीक के सुनने वाले वो कान काने लाले करामत पे लाखों सलाम। इसकी इस माने की ताईद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दमे आखिरी पर हुई है, उन्होंने ये कहा कि अगर जवाब मिले तो उस पर अमल करना। तो आवाज़ का पहुँचना एक बात, ये तो बंदे का कमाल नहीं है, तो सरकार की मर्ज़ी की बात है, उनको आवाज़ पहुँचती है, दूसरा उनका जवाब देना ये सरकार की अता का साथ इसका ताल्लुक है। जवाब मिला औसिलुल हबीब मा अजम बिल हबीब, जल्दी करके दोस्त को दोस्त की बगल में पहुंचा दो। ये नबी पाक अलैहिस्सलाम का मिजाज है, जिस किसी ने जो एहसान किया उसका बदला उसी रंग में देना। सरकार ने फरमाया माना काना इंदी मिन यदिन लियाखदिन इल्ला काफ़ात हो, जिस किसी ने मुझ पर मेहरबानी की है मेरे साथ एहसान किया मैंने उसका बदला दिया है। एक खदीजत कुबरा और एक हज़रत अबू बकर सिद्दीक, इनका बदला नहीं दिया जा सका, इनका बदला क़यामत को दूंगा। अब उन्होंने एहसान क्या किया था, ख़तरे पर अपने आप को पेश किया था,
और जब खतरे से गार पाक हो चुका तो सरकार को दावत दी अब तशरीफ ले आए। अब सरकार उसका बदला यूं देना चाहते हैं कि गार के मुकाबले में मिजार ज़्यादा खतरनाक जगह है, उस जगह कीड़े मकोड़ों और जहरीले सांपों से बचाने के लिए मकदूर पर तुमने अपनी कोशिश की थी, लेकिन इसके बाद भी वो सांप काट गया था। मगर ये बात समझ याद में रख लो कि जिस जगह मैं आया हुआ हूँ, अब इस कब्र में अगर कोई आजार पहुँचे तो खुदा जिम्मेदार है और मैं जिम्मेदार हूँ। अब खतरात से पाक करके तुम्हें दावत देता हूँ, आ जाओ। इस हवाले को नकल किया इमाम फखरुद्दीन राजी ने सूरह काफ की तफसीर में मसला नंबर 16 के तहत। इस जगह सहाबा किराम की बहुत सारी और करामात का भी उन्होंने जिक्र किया, उसमें पहली करामत हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की, ये उनकी करामत समझो या सरकार का मौजज़ा समझो कि कब्र से आवाज़ आई है कि कुछ भी हो जाए हमारी यारियां पुरानी नहीं होती, ना वो मरने से टूटती हैं, हमारी यारी सलामत है। अब मैं खतरात से पाक करके तुम्हें दावत देता हूँ कि अंदर आ जाओ। इसे मिलती जुलती बात हज़रत फातिमा बिनते असद जनाब हैदर करार शेर खुदा रदील्ला की वालदा माजदा के बारे में सरकार का एक हवाला है, उसको अल्लामा दैलवी ने मुसदुल फिरदौस 6 जिल्दों की किताब है उसके अंदर यह हदीस नकल की है कि जिस वक्त जनाब सैदा का विसाल हुआ, ये फातिमा बिनते असद जनाब हैदर करार के अम्मा जान थी और जनाब अबू तालिब की जोजा मुतारा थी। और अगर आप लोग मदीने शरीफ गए हैं तो आपकी याद दहानी के लिए अर्ज़ करूँ कि बकी शरीफ का जो शिमाल मशरकी कोना है उससे तकरीबन 100 गज़ की दूरी पर एक मस्तौल सा खड़ा है, जिस तरह ये टेबल नहीं है और डेस्क सा, इस तरह चारों तरफ से उसके कोई इमारत नहीं, कोई कब्रिस्तान नहीं, सिर्फ वही कब्रें हैं दो, एक अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला की जो सरकार वाली बोला मुर्ता को अफजल समझते हैं, एक उनका मज़ार है, एक हज़रत सैदा का मज़ार है फातिमा बिनते असद का। तो उसको सऊदीया ने बाकी को गिराया है बुलडोज़र लगा के, यहाँ भी बुलडोज़र लगाए लेकिन टूट गए, और चारों तरफ उसको सीमेंट करके ऊपर लिखा हुआ है ये मज़ार है फातिमा बिनते असद का अबू सईद खुदरी का, और किसी के मज़ार पर कोई कलमा नहीं लिखा हुआ जिससे उसकी पहचान हो। मगर ये फातिमा बिनते असद जो नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुंह मांगी माँ थी और माँ जैसा सलूक किया हुआ था, उसके मज़ार पर लिखा हुआ अबू सईद खुदरी जो हज़रत मौला मुर्ता को कुल उम्मत अफजल समझते हैं, उनके मज़ार पर भी लिखा हुआ और बड़े खूबसूरत रसूल ख़त में आदमी की तबीयत खुश हो जाती है कि किसी अच्छे कातिब से लिखाया है, अनाड़ी आदमी से नहीं लिखवाया। ये मौला के फैसले हैं जिन्हें सरकार को संवार संवार के रखा है, अल्लाह ताला ने उसकी कब्र भी संवारी है, उस पर जो लिखवाया वो भी बड़े किसी माहिर कातिब से लिखवाया है। सरकार ने ऐसा किया, जब उनकी कब्र खोदी गई तो सरकार कब्र में लेटे, जब उनको कफन पहनाया गया तो सबसे पहले सरकार ने अपनी कमीज पहनाई। तो अल्लामा दैलवी कहते हैं कि सरकारी दुआ में सामने सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या आपने कमीज़ क्यों पहनाई है? अलवस्तुहा लितुलबसा मिन सियाबिल जन्ना, मैंने ये कमीज़ इसलिए पहनाई है ताकि इसको जन्नत के जोड़े पहनाए जाएं। अच्छा, जन्नत के जोड़े तो अकायदे सैया और अमाले सालखा की वजह से पहनाए जाते हैं, तो बताओ ये कमीज़ उनका किस तरह सबब बनी? कहा, ना ये अकीदा सैया का मजमून है, ना अमाले सालखा का मजमून है, नबी के बदन से लगी हुई है। पर ये बताया कि अमाल और अकायद की कमियां सरकार के बदन की टच से भी पूरी हो सकती हैं, कहा इसलिए उसको पहनाइए अपनी कमीज़ ताकि उसको जन्नत के जोड़े पहनाए जाए। इससे एक अकीदे की वजाहत होती है जो बाज़ आले सुन्नत वल जमात कफनी सी लिख के उस पर आयत करीमा हज़रत शरीफ लिख के गले में डाल देते हैं मैयत के, या कलमा बाज़ पेशानी पर लिख देते हैं, तो लोग कहते हैं ये बिदत है। मगर याद रखो बिदत की 5 किस्में हैं, किसी दिन मौका मिला तो इस बिदत पर गुफ्तगू करेंगे। एक बिदत वाजिबा है, बिदत होकर वाजिब है, जैसा इल्म नाव है,
सरकार के ज़माने में नहीं था, इसके मूजद जनाब हैदर करा रहे हैं, मगर ये इल्म ना पढ़ना पढ़ाना वाजिब है, बिदत है लेकिन बिदत वाजिबा है। क्यों? इसलिए कि माने की सेहत का दारो मदार कलाम की सेहत पर है और कलाम की सेहत का दारो मदार इल्म नाव पर है। इल्म नाव ना पढ़ा जाए तो कलाम सही नहीं होता, कलाम सही नहीं हो तो फिर माना सही नहीं होता। तो ज़रिया वाजिब वाजिब होता है, ये वाजिब का ज़रिया है, इसलिए इल्म नाव बिदत होकर वाजिब है। इसी तरीके से जरो तादील का इल्म, रावियों की अच्छाइयों और बुराइयों का इल्म, जिससे ये फैसला किया जा सके कि इस आदमी का कैरेक्टर या अफजा या सेहत या दयानत अमानत अकीदा इस काबिल है कि इसकी बात को मान लिया जाए। इसका नाम है तादील। जरा उसके आमाल या अकायद या अफजा या सोच या अकीदा उसका सही नहीं, जिसकी वजह से ये शुबा गुजरता है, ये उसने मनगढ़ंत बात की होगी, ये जरो तादील का इल्म भी बिदत है, मगर ये बिदत वाजिबा है। जब तक ये ना पढ़ा जाए, हदीस के मतलब फ़ैसला नहीं किया जा सकता ये कैसे किस दर्जे के एडमिसिबल है या एडमिसिबल नहीं है। इसका फ़ैसला जरो तादील के ज़रिए से किया जा सकता है। इसी तरीके से गरीबुल कुरान गरीबुल हदीस, वो अनोखे अल्फाज जो हदीस में इस्तेमाल हुए हैं या कुरान में, उनका तर्जमा और तफसीर समझना ये भी बिदत है, मगर बिदत वाजिबा है। इसी तरीके से उसूल फ़िका और उसूल अकायद, ये भी बिदत है, मगर अकीदा समझना भी ज़रूरी है, उसके जो प्रिंसिपल हैं कि किस तरह उसको अकीदे को तरतीब दिया जाए, ये वाजिब है। और कैसा वाजिब है? ये बिदत वाजिबा है। इसी तरीके से अमल के जो मसाइल हैं, फ़िका जिनको कहते हो, उसका उसूल पढ़ना कि ये उसूल में क्या तरीका है किसी काम को समझने का, मतलब अमर ही आ गया है, ये अमर वजूब के लिए है जैसे अकीम उसलात वात ज़कात, ये अमर इस्तेहबाब के लिए है, मतलब किसी काम से मना किया गया था उसको फिर आपने मना रोक लिया, जैसा कहते जिस सीट पर बैठ जाएं, पहले बैठने को मना किया था सीट पर ना बैठें, ये जगह नहीं है, अब खुद कहता है बैठ जाओ। अब ये अमर कैसा है? ये अमर इस्तेहबाब के लिए है, यानी अब बैठना आपके लिए बेहतर है, बैठ जाए। और कभी तंज के लिए होता हुक्म, जैसा अबू जहल को कहा जाएगा जुक इन्ना कांतल अजीज़ुल करीम, और बेईमान चख ये अजाब दोज़ख का। अब ये अमर जो है ये तजलील के लिए होगा, इहानत के लिए। अमर की कई किस्में हैं, हर किस्म का हुक्म एक नहीं है। इस तरह उसूल फ़िका जानना, उसूल हदीस जानना और उसूल अकीदा जानना, ये है बिदत है मगर बिदत वाजिबा है। तो लोग कहते हैं ये कफनी पे लिखना या गले में कोई तबरुकात डालना ये बिदत है, ये है बिदत है लेकिन ये बिदत मुस्तहबा है। जैसा कि बिदत मुस्तहबा की बहस में ये बात लिखी है कि रास्ते में मेहमान सरा बनाना कि आने जाने वाले मुसाफिर रात को आराम से यहाँ रह जाएं, या मदरसे बनाना रेजिडेंशियल किस्म के जिसमें खाने पीने रहने की सहूलतें हों, हजूर के ज़माने में ये नहीं थे, ये बिदत हैं मगर बिदत मुस्तहबा हैं। जैसा कि बुखारी शरीफ में है, हज़रत उबै इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इशा की नमाज के बाद तरावीहें पढ़ा रहे हैं, उन्होंने पूछा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये कैसी नमाज है, उन्होंने कहा कि ये वो 20 तरावीहें पढ़ी जा रही हैं, बुखारी शरीफ का मतन है। वो कहता है नए मतल बिदा तो हाजे ही, ये बिदत तो बेहतरीन बिदत है, बहुत अच्छी बिदत है। मालूम हुआ बिदत अच्छी भी है बुरी भी है। और बिदत मुहर्रमा, ये जो झूठे मजाहब सवाई आल सुन्नत के, ये बिदत है मगर बिदत हराम है, बिदत मुहर्रमा इसको कहेंगे, इसकी तरदीद वाजिबात में से है। इनकी तरदीद जो है वो भी बिदत है मगर बिदत वाजिबा है। तो हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको कमीज़ पहनाई और फिर कब्र में भी लेटे, पूछा कब्र में क्यों लेटे हो, आपने फरमाया लअन्नी उखफ़िफ़ु अन्हा अन दग़्ज़तिल क़ब्र, मैं उसकी कब्र में फ़ातिमा बिन्ते असद की कब्र में इसलिए लेटा हूँ ताकि अजाब कब्र उसके ना उसको ना हो। ये बात समझने वाली है, वजह क्या थी का मौसम सरमा में सर्दी बक्के शरीफ की खुदा की पनाह जलाल की जगह है, वहाँ बहुत ठंडक होती है, आदमी बिस्तर में लेटे तो आराम से सो नहीं सकता। माई साहब कह दी बेटे मोहम्मद ठहर जाओ,
میں بستر کو گرم کر لوں تو پھر تم آ جائیو. تو حضور نے کہا کہ اے اماں جان, یہ جو قبر کی دنیا ہے یہ سخت گرم ہے اور بڑی تکلیف پہنچاتی ہے, مجھے قبر میں لیٹ کے ٹھنڈا کرنے دو, جب یہ آزار سے پاک ہو جائے تو پھر میں آپ کو دعوت دوں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ, ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مسائل حل کر دیے کہ قبر سے آواز کا آنا, قبر پہ کھڑے ہو کے پکارنا, اور یم غفیر سے آبا کا. اس وقت جس وقت یہ بات کہی گئی تو صحابہ نے اعتراض نہ کیا کہ یار یہ ممکن بات ہے, اس کا مطلب یہ اجماع سکوتی بن گیا, اجماع بن گیا کہ یہ بات غلط ہوتی تو ہم اعتراض کرتے. ان کی خاموشی نے اس بات کو اپروو کر دیا, یہ بات ٹھیک ہے. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے. تو کوشش کریں گے کہ جو گیارہویں شریف آ رہی ہے اس گیارہویں شریف کو ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بیان مبسوط طریقے سے پیش کیا جائے. اچھا, جو مجاہد جیل میں صاحب ہمارے نعت خان تھے ان کا وصال ہوا ہے, ان کا چیلم کرنا چاہتا ہوں. میں غالباً اس دورے سے سوموار رات کو واپس آؤں گا, منگل والے دن اگر ان کا چیلم رکھنا چاہیں, آپ کو اس پر اعتراض تو کوئی نہیں, اس کا خرچہ اللہ کے فضل و کرم سے میں کروں گا, کسی دوست کو تکلیف نہیں دینا چاہوں گا. وہ سرکار کا نعت خان تھا, اس کے لیے اگر ہم خرچ کریں گے تو سرکار کی روح راضی ہوگی. سرکار ہمارا جب حسان نعت پڑھتا ہے تو جبریل اس کی مدد کے لیے آتا ہے, کسی کی تلوار کی مدد کے لیے نہیں آتا, کسی کی تسبیح و تحلیل کی مدد کے لیے نہیں آتا. نعت خان جب نعت پڑھتا ہے تو جبریل کی ڈیوٹی لگتی ہے, جاؤ جا کے اس کی مدد کرو. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے. اب آئیں آپ اعلان بھی کریں اور خطبہ بھی دیں.